ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ କ୍ୟାଲ୍କ କିମ୍ବା ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଏଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ପାଇଁ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ। ଏହି ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷାରେ ତୁମମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରାଯିବ ଏବଂ ତୁମକୁ ତାହା ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲି ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ କରି ଦେଖାଇବାକୁ ହେବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ପରୀକ୍ଷାର ନିୟମଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା। ଏହି ପରୀକ୍ଷା ତୁମର ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଅଟେ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମମାନଙ୍କୁ ପଚରାଯାଇଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ବ୍ୟବହାର କିପରି କରିବ ଦେଖାଇବା ପାଇଁ ହେବ। ଏହି ପରୀକ୍ଷାର ସମୟ 45 ମିନିଟ୍ ହେବ। ତୁମମାନଙ୍କୁ ଯାହା ବି ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରାଯିବ ତାହାର ଉତ୍ତର ସେହି ପ୍ରଶ୍ନ ପରେ ଭିଡ଼ିଓ ଦ୍ୱାରା ତୁମକୁ ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦେଖାଯିବ। ତୁମେ ତୁମର ଉତ୍ତରକୁ ଭିଡ଼ିଓ ସହିତ ମିଳାଇ ପାରିବ ଏବଂ ଯଦି ତୁମେ ଭୁଲ ଉତ୍ତର ଦେଇଛ ତେବେ ତୁମେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓରୁ ଶିଖିପାରିବ। ତେବେ ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର ପରୀକ୍ଷା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ଯାଅ ଏବଂ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ଡାଟା ଟାଇପ୍ କର କିମ୍ବା ତୁମେ ନିଜେ ତୁମର ଡାଟାକୁ ତିଆରି କର। ଏବେ ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ର ନାମକୁ ଚେଞ୍ଜ କର ଏବଂ ତାହାର ନାମ ଟେକ୍ସଟ ଲେଖ। ଏବେ ଏହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କୁ ଦେଖାଅ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ସିଟ୍ର ନାମକୁ ସଠିକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ସିଟ୍ର ନାମକୁ ଚେଞ୍ଜ କରି କୌଣସି ଗୋଟିଏ ନାମ ଦେବା ପାଇଁ ତୁମ ପାଖରେ ଥିବା ସିଟ୍ରେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏଇଠାରେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ରଖି ତାପରେ ଏଠାରେ ରିନେମ୍ ସିଟ୍ ଅପସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏଠାରେ ଗୋଟେ ବକ୍ସ ଆସିବ, ଏଇଠାରେ ତୁମେ ନାମ ଦେଇପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କର ଟେଷ୍ଟ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଟାଇପ୍ କରାଯାଇଛି, ଏବଂ ତୁମେ ଏଠାରେ ତୁମର ନିଜର ନାମ ମଧ୍ୟ ଦେଇପାରିବ କିମ୍ବା ତୁମେ ଯେଉଁ ନାମରେ ସେଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ତା ଏଠାରେ ଦେଇପାରିବ। ତାପରେ ଏଠାରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ ପ୍ରେସ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସିଟ୍ର ନାମ ସିଟ୍ ୱାନ୍ରୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇ ଟେଷ୍ଟ ହୋଇଯାଇଛି। ଏହିପରି ଭାବରେ ତୁମେ ସିଟ୍ର ନାମକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ ସବୁଠାରୁ ଅଧିକ ସାଲାରୀ ଏବଂ ତାପରେ ତାର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅଧିକ ସାଲାରୀ ଏବଂ ତାପରେ ତାର ପରବର୍ତ୍ତୀ ସାଲାରୀ ଗୁଡ଼ିକ କିପରି ବାହାର କରିବ ଦେଖାଅ। ତାହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କରାଅ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରୁ ସବୁଠାରୁ କମ୍ ସାଲାରୀ ଏବଂ ତାପରେ ତାର ପରବର୍ତ୍ତୀ କମ୍ ଏବଂ ତାପରେ ତାର ପରବର୍ତ୍ତୀ କମ୍ ସାଲାରୀ ଗୁଡ଼ିକ କିପରି ବାହାର କରିବ ଦେଖାଅ। ଏହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଚେକ୍ କରାଅ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ପାଇଁ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ତାପରେ ଆମର ଉତ୍ତରକୁ ସଠିକ୍ କରିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର ସିଟ୍ରୁ ରେଙ୍କ ୱାଇଜ୍ ସାଲାରୀ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କର ରେଙ୍କ, ଏଇଭଳି ଭାବରେ 1, 2, 3 ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ଏଠାରେ ଏଫ୍ କଲମ୍ରେ ଏଠାରେ ଟାଇପ୍ କର ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ସାଲାରୀ, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ତାପରେ ଏଠାରେ ଆମେ ରେଙ୍କ ୱାଇଜ୍ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ସାଲାରୀ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଏଠାରେ ତୁମେ ଲାର୍ଜ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଏଥିପାଇଁ ସମାନ ଚିହ୍ନ ଦିଅ, ଟାଇପ୍ କର ଲାର୍ଜ, ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ କର, ଡାଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯାହାକି ସାଲାରୀ କଲମ୍ରେ ଥିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ଅଟେ, ସେମି କଲମ୍ ଦିଅ ଏଠାରେ ରେଙ୍କ ପାଇଁ। ଏଠାରେ ରେଙ୍କ କଲମ୍ରୁ ପ୍ରଥମ ରେଙ୍କକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ତାପରେ ବ୍ରେକେଟ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କର ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏଠାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଫାର୍ଷ୍ଟ ରେଙ୍କର ସାଲାରୀ ଆସିଯାଇଛି। ତାପରେ ଏଠାରେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ରଖି ତଳକୁ ଟାଣ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ସେକେଣ୍ଡ ଏବଂ ଥାର୍ଡ଼ ରେଙ୍କର ସାଲାରୀ ଆସିଯିବ ଏଠାରେ। ତାପରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ
तुमर डाटा रु गोटे फर्मुलार व्यवहार करी जेकोणसी गोटे रोर भेल्यू को किपरे बाहर करिव देखाओ एहाकु तुमर शिक्षक को देखाओ एवं तापरे सठिक उत्तर पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान तुमर डाटा गुड़िक मध्यरु कौन सी गोटे रोर डाटा बाहर करिवा पई प्रथम एबळी प्रथम रोटी को सिलेक्ट कर जहाँकि टाइटल बार अटे एवं यहाँ कॉपी कर तापर सीट थ्री को जाओ एवं इठारे पेस्ट कर एथिपाई एडिट मेनू को व्यवहार कर पार तुम्हें। वर्तमान आम इठारे गोटे रोर डाटा बाहर करवा तुम्हें देखिपर इठारे सीट वन जहाँकि आमर टेस्ट सीट अटे ताकु सिलेक्ट कर एवं यठार आम गोटे रोर डाटा बाहर करवा जहाँकि मानिनार तृतीय रोर डाटा बाहर करवा जहाँकि सुनील डाटा अटे तापर सीट थ्री को जाओ ये फर्मूला पाई प्रथमे समान चिन्ह दियो टाइप कर एच लुकअप ब्रैकेट को आरंभ कर सर्च क्राइटेरिया रे इठारे प्रथम रो को सिलेक्ट कर इठारे एम्प्लॉय नेम को सिलेक्ट कर सेमी कलन दियो तापर इठारे एरे पाई इठारे प्रथम सीट को जाओ टेस्ट सीट को एवं इठारे सब डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो देखा देखी तापर सेमी कलन दियो एवं जेहेतु आम तृतीय रोर डाटा बाहर करने जाऊ तेनाली थ्री टाइप कर तापर सेमी कलन दियो जीरो टाइप कर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखिपर ये सुनील आसी एम्प्लॉय नेम जगार एवं यही सेल को सिलेक्ट कर एवं यही ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी यह को डाहाण को टाण जो भाई वीडियो देखिपर यह द्वारा से ही रोर अन्य डाटा गुड़िकार आसीज यही भाव में तुम्हें एच लुक फर्मूला को व्यवहार कर गोटे रोर डाटा गुड़िक बाहर करमें गोटे फर्मूलार व्यवहार कर जड़े एम्प्लॉय नाम को किपरी बदलाइबो देखाओ ताहाकु तुमर शिक्षक द्वारा चेक कराओ एवं तापरे सठिक उत्तर पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान सब्स्टिट्यूट फर्मूला को व्यवहार करी कौनसी वर्ड किंबा कौनसी टेक्स्ट को हमें आउ गोटे शब्द द्वारा रिप्लेस करिबा सेथिपाई इठारे प्रथमे टाइप कर सब्स्टिट्यूट तापर इठारे फर्मूला पई समान चिन्ह दियो टाइप कर सब्स्टिट्यूट तापर ब्रैकेट को आरंभ कर तापर इथरे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर जो थे तुम्हें परिवर्तन करिया पई चाहौछ तापर सेमिकलन दियो डबल इनवर्टेड कमा मध्यरे तुम्हें सही लेटर गुड़ी को लेख जहाँ को तुम्हें चेंज करिया पई चाहौछ जहाँकि डबल ई टी तापर सेमी कलन दियो तापर नुआ टेक्स्ट किंबा लेटर टाइप कर इठारे डबल इनवर्टर कमा मध्यरे इठारे टाइप कर ई वाई ए वाई तापर सेमी कलन दियो एवं ऑकरेंस पई वन इठारे दियो ब्रैकेट को क्लोज कर तापर गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या द्वारा तुम्हें देखी पारिबो इठारे विनीत शब्दटी विनय द्वारा रिप्लेस हो जाइछि कारण आम डबल ई टी जगार ए वाई रिप्लेस करिछु एहिपरि भावरे तुम्हें सब्स्टिट्यूट फर्मूला को व्यवहार करिपरिबो। वर्तमान गोटे नुआ सीट नियो एवं तुमको देखा जाइतिबा भली
मेल आईडी गुड़िक टाइप कर जहाँकि पांचटी मेल आईडी टाइप कर एवं तापरे तुम्हें ईमेल आईडी मध्यरु प्रथम नाम को किपरि बाहर करिब देखाओ ताकु तुम्हारे शिक्षक द्वारा चेक कराओ एवं एहाकु करिबा पई सठिक माध्यम कौन जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे कौन सी ईमेल आईडी रु प्रथम नाम को बाहर करिबा इठारे ईमेल आईडी रही तुम्हें देखिपर इठारे बी कलम रे इठारे यार सेल साइज को बड़ कर एवं इठारे टाइप कर फास्ट नेम अर्थात आम इठारे प्रथम नाम बाहर करिबा तापर टाइप कर फॉर्मूला पाई समान चिन्ह दियो टाइप कर लेफ्ट तापर ब्रैकेट को आरंभ कर एवं टेक्स्ट पाई इठारे ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलन दियो तापर फाइंड फॉर्मूला इठारे व्यवहार करिबा तुम्हें फाइंड टाइप कर ब्रैकेट आरंभ कर डबल इनवर्टेड कमा मध्य डॉट दियो तापर सेमी कॉलन दियो तापर पुनर्बार टेक्स्ट पाई ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर तापर माइनस वन दियो कारण आम डॉट को काउंट करने चाहूना डॉट पूर्वर जो शब्द रही बाहर करने चाहूँ एवं ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ ये तुम्हें देखिपर प्रथम नामटे आसी जाइए एवं ये तुम कर्सर को रखी तल को टाण तुम्हें देखिपर ये ईमेल आईडी प्रथम नाम ये आसी जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखिपर तापर प्रथम सीट को जाओ एवं जहार नाम एवं ईमेल आईडी सामान अच्छी तहार टोटल बाहर कर ताकु तुम्हारा शिक्षकों द्वारा चेक कराओ यही वीडियो को देखो एवं एथिरे तुम्हारा उत्तर को चेक कर एवं तुम्हारा उत्तर को सठिक कर वर्तमान दुईटी कंडीशन दे आमे सम रो वैल्यू बाहर करिबा जहाँकि सम इफ्स रो फॉर्मूला अटे से तुम्हें देखिपर कि डाटा रही तुम्हें किसी डाटा टाइप कर जहाँकि पूर्व डाटा को समान करी ये गोटे एम्प्लॉय नेम टाइप कर जो भाई टाइप करा कर प्रवीण तुम्हें देखिपर पूर्वर प्रवीण अच्छी तो एम्प्लॉय नेम समान रख एवं इठारे जॉइनिंग डेट को समान रख आईडी को इठारे परिवर्तन कर एवं टाइप कर आउटी आईडी एवं इठारे जॉइनिंग डेट को इठारे पूर्वर जॉइनिंग डेट को परिवर्तन कर एवं आउटे जॉइनिंग डेट दियो जाकि यह पूर्व थिबा बिनित्र जॉइनिंग डेट को इठारे कॉपी पेस्ट कर आईडी समान रख पूर्वर प्रवीण जो आईडी रही थिला जाकि ए वन अटे ए वन रख या परे इठारे सैलरी कॉलम रे इठारे गोटे सैलरी अमाउंट एंटर कर जहाँकि तीस हजार एंटर कर वर्तमान आम फॉर्मूला व्यवहार करिबा इठारे प्रवीण पाई इठारे फॉर्मूला पाई सम इफ्स फॉर्मूला को व्यवहार करिबा इठारे देखिपर नाम समान एवं आईडी समान अटे एबे फॉर्मूला पाई प्रथमे समान चिन्ह दियो टाइप कर सम इफ्स तापर ब्रैकेट को आरंभ कर यापर इठारे सम रेंज रे तुम्हें सैलरी कॉलम रे थिबा डाटा गुड़ को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलम दियो रेंज वन रे इठारे एम्प्लॉय नाम एम्प्लॉयर नाम गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलम दियो क्राइटेरिया वन रे इठारे नाम को सिलेक्ट कर जहाँकि प्रवीण अटे
तापर सेमिकोलन दियो तापर रेंज 2 रे आईडी रो डाटा गुडी को सिलेक्ट करो तापर सेमिकोलन दियो एवं क्राइटेरिया 2 रे इठारे प्रथम आईडी को सिलेक्ट करो जहा कि समान अटे A1 तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को दबा तुम्हें देखी परिबो तुम डाटा रे थिबा प्रवीण रो दुईटी सैलरी मिसी जाइछि इठार तुम्हें देखी परिबो प्रथम रो रे इठारे 38000 एवं इठारे शेष रे 30000 जहा कि सैलरी अमाउंट मिसी करी इठार आसी जाइछि एई परि भाबरे तुम्हें दुईटी कंडीशन दे सम वैल्यू बाहर करि परिबो सम इफ्स फार्मूला द्वारा वर्तमान तुम्हें समस्ते द्वितीय सीट को जाओ एवं ईमेल आईडी रो शेष भाग को केमिति बाहर करिबो देखाओ जेमिति कि org.incom इत्यादि एवं एही गुड़ी को तुम्हारा शिक्षकों को देखाओ एही वीडियो को देखो एवं तुम्हारा उत्तर को एहा सह चेक कर एवं ता परे तुम्हारा उत्तर को सठिक कर वर्तमान आमे ईमेल आईडी थिबा शेष शब्द को बाहर करिबा एथिपई सीट 2 को जाओ एठारे लास्ट नेम हम बाहर करिबा जोंठे ईमेल आईडी शेष रे रहिछि एथिपई समान चिन्ह दियो टाइप कर इठारे राइट तापर ब्रैकेट का आरंभ करो एबे टेक्स्ट को सिलेक्ट करो टेक्स्ट में ईमेल आईडी ठा रही छी ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर सेमी कोलन दियो इठारे हमें लेंथ फॉर्मूला को व्यवहार करिबा एति पय टाइप करो LEN लेन ब्रैकेट आरंभ करो टेक्स्ट को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो तापर माइनस चिन्ह दियो एवं फाइंड रो फॉर्मूला व्यवहार करिबा एति पय टाइप करो फाइंड तापर ब्रैकेट को आरंभ करो तापर एठारे डबल इनवर्टर कमा मध्ये रे डॉट दियो इटे डॉट रही छी तुम देखि परिबो तापर सेमी कोलन दियो तापर इटे टेक्स्ट पई ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर आउथर सेमी कोलन दियो पुनर्बार फाइंड फार्मूला पई फाइंड टाइप करो सेमी कोलन दियो ब्रैकेट आरंभ करो एवं डबल इनवर्टर कमा मध्ये रे @ सिंबल को रखो तापर सेमी कोलन दियो तापर टेक्स्ट पई ईमेल आईडी को पुनर्बार सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं आउ दुई थरा ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरा एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो एठारे शेष तीनटी अक्षर आसी जाय छी एबे तुम्हारा कर्सर एही ब्लैक डॉट पाख रखी तळ को टाणो एबे तुम्हें देखि परिबो ईमेल आईडी रो शेष शब्दटी एठारे आसी जाय छी COM, COM, IN, COM एवं IN एही परि भाबरे तुम्हें फॉर्मूला को व्यवहार करी शेष नाम को बाहर करी परिबो पुनर्बार प्रथम सेट को जाओ एवं सही नाम गुड़ी को काउंट करो जहार नाम एवं आईडी समान अटे तापरे तुम्हारो शिक्षकों द्वारा चेक कराओ वर्तमान सठिक उत्तर पई एही वीडियो को देखो एवं तुम्हारा उत्तर को सठिक करो वर्तमान काउंट इफ्स फार्मूला को व्यवहार करी दुईटी कंडीशन दे आमे आमर डाटा रे थिबा कोनसी गोटे नाम जहा कि समान अछि एवं आईडी समान अछि तहार काउंट बाहर करि परिबा एथि पई इठारे फार्मूला पई टाइप करो प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो काउंट इफ्स
तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एबे रेंज 1 को सिलेक्ट करो जाकी एम्प्लॉय नेम रो कॉलम अटे तापर सेमी कॉलन दियो क्राइटेरिया 1 जाकी प्रवीण नाम अटे तापर सेमी कॉलन दियो तापर रेंज 2 जाकी आईडी कॉलम अटे या को सिलेक्ट करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर क्राइटेरिया 2 रे इटेर आईडी को सिलेक्ट करो प्रवीण रो आईडी को तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परबो इटेर वैल्यू आसीला 2 कारण तुम्हारो डाटा रे प्रवीण 2 थरो अछि एबे द्वितीय सीट को जाओ एवं तापर ईमेल आईडी रे @ सिंबल थारु .org.in इत्यादि मजे थिबा भाग गुड़ी को बाहर करो एहाकु मध्य तुम्हारा शिक्षकन को देखाओ वर्तमान एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो एवं तुम्हारा उत्तर को मध्य मिलाओ वर्तमान आमे सीट 2 रे थिबा ईमेल आईडी रो मध्य थिबा शब्द को बाहर करिबा एथिमे इठे टाइप करो मिड नेम एवं इठारे आमे फार्मूला को व्यवहार करिबा एथिपई इठारे समान चिन्ह दियो टाइप करो मिड ब्रैकेट आरंभ करो एबे इठे टेक्स्ट पई इठारे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर सेमी कॉलन दियो वर्तमान इठारे आमे फाइंड फार्मूला को व्यवहार करिबा सेथिपई टाइप करो फाइंड ब्रैकेट आरंभ करो तापर इठारे डबल इनवर्टेड कॉमा मध्य रे इठारे @ सिंबल को रखो तापर सेमी कॉलन दियो तापर टेक्स्ट पई ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर इठारे ब्रैकेट को क्लोज करो एबे पुनर्बार इठारे क्लोज चिन्ह दियो एवं 1 टाइप करो तापर इठारे सेमी कॉलन दियो एवं पुनर्बार फाइंड फार्मूला पई टाइप करो फाइंड ब्रैकेट आरंभ करो एवं एबे डबल इनवर्टेड कॉमा मध्य इठे टाइप करो डॉट क्रमे जो शब्द खोजिया पई चाहू छु ता @ एवं डॉट मध्य जो शब्द रही छि ता खोजिया पई चाहू छु तापर इठे सेमी कॉलन दियो तापर इठे टेक्स्ट पई पुनर्बार ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो तापर सेमी कॉलन दियो एवं पुनर्बार फाइंड फार्मूला व्यवहार करिबा जतपे टाइप करो फाइंड ब्रैकेट आरंभ करो एवं डबल इनवर्टेड कॉमा मध्ये रे @ सिंबल को रखो तापर सेमी कॉलन दियो तापर टेक्स्ट पई पुनर्बार ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो दुई थरो तापर माइनस इठारे 1 टाइप करो तापर माइनस चिन्ह दियो तापर पुनर्बार फाइंड फार्मूला पई फाइंड टाइप करो तापर ब्रैकेट आरंभ करो तापर डबल इनवर्टेड कॉमा मध्ये रे पुनर्बार @ टाइप करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर टेक्स्ट पई इन ईमेल आईडी को सिलेक्ट करो एबे ब्रैकेट को क्लोज करो तापर एबे माइनस 1 टाइप करो तापर इठारे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परबो इठारे मिड नेम रे प्रथमे जीमेल आसी आछि एबे तुम्हें इठारे फार्मूला को चेक करि परबो इठारे फाइंड फार्मूला को हम व्यवहार करिछु @ एवं डॉट मझरे जो शब्द रहिछि ता खोजिया पई इठारे आमे फार्मूला को व्यवहार करछु तुम्हें चेक करि परबो फार्मूला गुड़ी को एवं या को तुम्हें मन रखि परबो कारण या गुरुत्वपूर्ण फार्मूला अटे एबे यदि तुम्हें इठारे तुम्हारा कर्सर को रखी ए ब्लैक डॉट पाखरे तळ को टाणु छ तेबे तुम्हें देखि परबो अन्य सेल गुड़ी करे मध्य समान
मझे थी शब्द गुड़िक आसी जाइए एवं तुम ये क्लिक कर चेक कर फॉर्मूला को एपर भाव तुम्हें मझे थी कौन सी इमेल आईड्र मझे कि कौन सी टेक्स्ट कि कौन सी पाराग्राफ मझे शब्द को तुम्हें खोजिपार। पुनर्बार प्रथम सीट को आस तुम पाखे तीनो नंबर अच्छी पांच चार एवं तीन जार टोटल बार अटे। वर्तमान तुम्हें गोटे ऑप्शन रो व्यवहार करी तहार टारगेट वैल्यू को किपर पंदर कर देखाओ तापर तुम शिक्षक को देखाओ। एबे एही वीडियो को देख एवं तुम उत्तर को चेक कर। वर्तमान आम गोल सिक ऑप्शन को व्यवहार करी टारगेट वैल्यू सहित समान करी परिबा। एथिपाई तुम्हें ठार किसी डाटा टाइप कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि इठार नंबर लेखा जाइथिबा जगार ए कलम तले इठार किसी नंबर टाइप कर जो भाई टाइप कराई पांच तीन तीन एबे यार टोटल आम बाहर करवा तेणु टाइप कर टोटल एबे एथिबे टोटल बाहर करने समान चिन्ह दियो टाइप कर सम तापर ब्रैकेट आरंभ कर तापर तीनोटी वैल्यू को सिलेक्ट कर एवं ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार यार वैल्यू आसी जाइए एगार एवं गोटे टारगेट वैल्यू सेट कर यार एथिपाई टाइप कर यार टारगेट वैल्यू टारगेट टाइप कर एवं यार गोटे वैल्यू दियो जाके इठे टाइप कराई जो भाई पंदर। वर्तमान तुम्हें फॉर्मूला सेल टी को सिलेक्ट कर जो थे तुम्हें सम फॉर्मूला को व्यवहार कर तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर इठारे गोल सिक ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन है फॉर्मूला सेल सिलेक्ट हो तुम्हें देखिपार एवं टारगेट वैल्यू जगार इठारे टाइप कर पंदर तापर वेरिएबल सेल जहाँ को तुम्हें परिवर्तन करने चाहो जो सेल टी ताको इठारे सिलेक्ट कर तापरे इठारे ओके बटन पर कटे थर क्लिक कर एबे तुम आगे बॉक्स आसीबो इठारे यस कर तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर सेल रो वैल्यू बढ़ी जाइछि एवं टारगेट वैल्यू सहित टोटल वैल्यू समान हो जाइछि। एहिपरि भावरे तुम्हें गोल सिक ऑप्शन को व्यवहार करिपरिबो। एबे द्वितीय सीट को जाओ जेकोनसी रो एवं कॉलम रे सिनारियो को किपरि लगाइबो देखाओ। एही सिनारियो गुड़िकर नाम एवं टेस्ट वन एवं टेस्ट टू रख एहा करिबा परे एहा को तुम शिक्षकक द्वारा चेक कराओ तापरे वीडियो सह तुम उत्तर को मिलाइबा परे ताहाकु सठिक कर। वर्तमान आमे सिनारियो ऑप्शन को व्यवहार करिबा एथिपाई एबे इठारे सीट वन रु एम्प्लॉय नेम को कॉपी कर एवं सीट टू रे इठारे याकु पेस्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। वर्तमान इठारे आमे सिनारियो ऑप्शन को व्यवहार करिबा एथिपाई प्रथमे याकु सिलेक्ट कर तापरे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे सिनारियो ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर। वर्तमान इठारे नेम ऑफ सिनारियो जगार इठारे गोटे नाम दियो जो भाई इठारे टेस्ट वन टाइप कर तापरे ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखिपार इठारे बॉर्डर एवं ड्रॉप डाउन आइकन आसी जाइए तुम्हें क्लिक कर तुम्हें देखिपार।
बर्तमान ये आउ गोटे सिनारियो लगाइबा एथि में प्रथम या को सिलेक्ट कर तापर पुनर्बार टूल्स मेनू को जाए गोटे थर क्लिक कर तापर सिनारियो ऑप्शन को क्लिक कर बर्तमान ये आउ गोटे नाम दि जो टेस्ट टू टाइप करापर ओके बटन उपर गोटे थर क्लिक कर बर्तमान ये दुईट सिनारियो रही एबे एठारे याकु सिलेक्ट कर एवं डिलीट कर दियो तापर सीट वन जाके टेस्ट सीट अटे ताकु जाई सेठा को जाई इठारे सैलरी कॉलम रे थिबा वैल्यू को सिलेक्ट कर कॉपी करी इठारे पेस्ट कर वर्तमान तुम्हें जदि इठारे ड्रॉप डाउन रे तुम्हें क्लिक करिवो तबे तुम्हें देखि परिवो टेस्ट वन रे डाटा गोटे रहिछि जाके पूर्वरु थिला एवं जदि तुम्हें टेस्ट टू रे क्लिक करू छो तबे तुम्हें देखिपर वर्तमान जो डाटा तुम्हें रखी छो एहिपरि भाव में तुम्हें सिनारियो ऑप्शन को व्यवहार करिपर वर्तमान तुम्हें प्रथम सीट को जाई समस्त डाटा गुड़िकर एवरेज बाहर करी देखाओ जे गुड़िकर नाम एवं आईडी समान अटे एही गुड़ी को मध्य तुम्हार शिक्षकों द्वारा चेक कराओ एही वीडियो को देखो एवं तुम्हारा उत्तर को सठिक कर वर्तमान आमर डाटा थिबा समान नाम एवं समान आईडी रो आम एवरेज बाहर करिबा वैल्यू ये तुम्हें देखिपर प्रवीण एठार दुई थर अच्छी जार आईडी समान अटे तेणु आम एठार एवरेज बाहर करिबा एथिपाई तुम्हें फॉर्मूला व्यवहार कर एवरेज इप्स एथिपाई समान चिन्ह दियो टाइप कर एवरेज इप्स तापर ब्रैकेट को आरंभ कर एबे इठारे एवरेज रेंज रे सैलरी कॉलम को सिलेक्ट कर यार समस्त डाटा को जो भाई वीडियो रे देखा जाए तापर सेमी कॉलन दियो रेंज वन रे तुम ये एम्प्लॉय नेम यही कॉलम रे थिबा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर अर्थात नाम गुड़ी को सेमी कॉलन दियो तापर क्राइटेरिया वन पाई इठारे प्रवीण नाम को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलन दियो तापर रेंज टू रे आईडी कॉलम रे थिबा आईडी गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर सेमी कॉलन दियो एवं क्राइटेरिया टू पाई इठारे प्रथम आईडी जाकि ए वन अटे या को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखिपर तुम्हारा डाटा रे प्रवीण नाम रे दुईटी वैल्यू रही सैलरी एवं तहार एवरेज वैल्यू ये आसी जा तुम्हें देखिपर गोटे ये प्रथम रे ये 38,000 अच्छी एवं शेष 30,000 एवं यार एवरेज ये आसीपर भाव में तुम्हें एवरेज इप्स फॉर्मूला को व्यवहार करपर वर्तमान तुम्हें पाइवट टेबल को केमिति तैयारी करिब देखाओ मन रखिब कि तुम्हें समस्त वैल्यू को काउंट करिब कौन तुम्हारा शिक्षक तुम्हारा उत्तर को चेक करिले एही वीडियो साहाज्य रे तुम्हारा उत्तर को सठिक कर एबे आमे पाइवट टेबल रो व्यवहार करिबा एथिपाई सीट वन रे थिबा एही डाटा को कॉपी कर एथिपाई एडिट मेनू को जाई तुम्हें कॉपी कर एवं या को सीट थ्री को जाई पेस्ट करिया पई एडिट मेनू को व्यवहार कर जो भली वीडियो रे देखा जाई वर्तमान एही डाटा गुड़ी कर आमे फाइवर टेबल तैयारी करिबा एथिपाई डाटा को जाई गोटे थर क्लिक कर तापर इठारे फाइवर टेबल ऑप्शन को जाओ एवं क्रिएट ऑप्शन उपर क्लिक कर इठारे करंट सिलेक्शन रही एबे ओके उपर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो पाइवट टेबल पाई
जेउ थरे तुमे देखि पाइबो लेआउट रही छि विभिन्न प्रकार लेआउट रही छि एवं एठारे फील्ड गुडी को रही छि एबे एठारे एम्प्लॉय फील्ड कोणी एठारे रॉ फील्ड रे रखो एठारे तुम इच्छा मते तुमे रखि पारिबो जे उनजे तुमे पाइवट टेबल तयार करिया पे चाहौछो से पई सैलरी फील्ड कोणी डाटा फील्ड रे रखो ता परे एठारे जॉइनिंग डेट को आनी एठारे पेज फील्ड रखो ता परे एठारे आईडी को आनी एठारे कॉलम फील्ड रखो वर्तमान तुम्हारे डाटा गुड़ी को लेआउट अनुजय रही जाई छी एबे ओके ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो तुम्हें देखी परिवो एठारे गोटे पाइवट टेबल आसी जाई छी एही टेबल ले तुम्हें देखी परिवो तुम्हारे डाटा गुड़ी को रही छी एवं ऊपर एठे ड्रॉप डाउन आइकन रही छि जदि एठे क्लिक करूछ एम्प्लॉय नेम आसीबो जाके बे ऑल सिलेक्ट होई छि तुमे चाहिले एठारे अन सिलेक्ट करी कोनसी जण कर तुमे एठारे डाटा बाहर करि परिबो ओके बटन पर प्रेस करी जे बळे एठारे पिंकी रो डाटा एठारे आसी छि एवं एठा जे आईडी रे क्लिक करिवो एठारे आईडी मध्ये तुमे देखि परिबो सब सिलेक्ट होई छि एठारे तुमे आईडी मध्ये चेंज करि परिबो एवं जॉइनिंग डेट चेंज करि परिबो एवं तुम्हें चाहूबा अनुजाई इटार जेकोसी जणकर कि समस्त इठारे डाटा को सिलेक्ट करी बाहर करी पारिबो जो भाई वीडियो देखा जाठार तुम्हें चेक करी पारिबो जॉइनिंग डेट जो क्लिक कर ऑल क्लिक कर सब गुड़िक आसब जो तुम्हें गोटे गोटे बाहर करने चाहछ तेज यू सिलेक्ट कर बाहर कर एहिपरि भावे तुम्हें पाइवट टेबल ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो तापरे तुमको देखा जाइथिबा नंबर गुड़ी को व्यवहार करी तुम्हें पीएमटी पीभी आईपीएमटी फॉर्मूला को किपरि व्यवहार करिबो देखाओ तुम्हें रेट 5% मंथर संख्या 12 एवं मनी 5000 टंका रख प्रथमे पीएमटी बाहर कर ताको तुम्हारा शिक्षक को देखाओ तापर एही वीडियो को देख एवं तुम्हारा उत्तर को सठिक कराओ वर्तमान आमे पीएमटी फॉर्मूला को व्यवहार करी मंथली पेमेंट बाहर करि परिबा एतिपई ठारे सीट 2 को जाओ एठारे किछि तुम्हें वैल्यू टाइप करो जो थे तुम्हें इठारे रेट टाइप करो केते इंटरेस्ट रेट पाई तापर इठारे टाइप करो मंथ केते मास पाई तुम पेमेंट करबा को हेबो जाके रीपेमेंट पीरियड अटे एवं इठारे ऊपर टाइप करो लोन अमाउंट केते सेति पाई इठारे टाइप करो अमाउंट केते इठे टाइप करो अमाउंट एवं इठारे किछि वैल्यू टाइप करो एथिपई प्रथमे आकु ए सेल को परिवर्तन करिया पई प्रथमे आकु राइट क्लिक करो या उपरे तापरे फॉर्मेट सेल को जाओ एबे इठारे करेंसी को परिवर्तन करी इठारे आकु आईएनआर को करो इंडियन करेंसी पई इठारे आईएनआर को सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि इठारो आईएनआर को सिलेक्ट करो तापरे इठारो ओके बटन ऊपर क्लिक करो वर्तमान इठारे टाइप करो लोन अमाउंट केते तुमे चाहुछो इठारे जो भाई 500 इठारे टाइप कराई कि तुम इठारे तुम्हारा इच्छा मुताबिक किसी अमाउंट दे पार जो इठारे 50 टंका इठे सिलेक्ट कराई तापर इंटरेस्ट रेट इठारे 5% कर इठारे 5% कर तापर इठारे मंथ केते मास पई या को रीपेमेंट करिया पई चाहौछ
ठेरे 12 टाइप करो 12 मास पई वर्तमान हमें पीएमटी फार्मूला को व्यवहार करी मंथली पेमेंट बाहर करिबा एथि पई प्रथमे समान चिन्ह दियो टाइप करो पीएमटी ब्रैकेट को आरंभ करो तापर रेट जहाँ कि इंटरेस्ट रेट अटे ये सिलेक्ट करो 5% को सिलेक्ट करो एवं जेहेतु आम मासिक बाहर करने चाहूँ तेणु हरण 12 करो तापर सेमिकलन दियो तापर रिपेमेंट रस जहाँ कि 12 अटे ताकू सिलेक्ट करो तापर सेमिकलन दियो प्रेजेंट वैल्यू जहाँ कि टोटल अमाउंट अटे 50 टंका ताकू सिलेक्ट करो सेमिकलन दियो वन टाइप करो सेमिकलन दियो जीरो टाइप करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एबे इठार एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखी पारिबो इठार आसी जाइ छी 4.36 INR एवं तुम्हें देखी पारिबो इठार या जो तुम्हें किछ परिवर्तन करछो इठार माइनस चिन्ह दउछो या डॉलर को आसी जाइ छी एवं तुम्हें जो चाहिबो इठार याकु परिवर्तन करिबो राइट क्लिक करो फॉर्मेट सेल को जाओ इठार करेंसी को जाई इठार INR को सिलेक्ट करो या द्वारा या INR को आसी जिवो अर्थात इंडियन करेंसी को आसी जिवो जो मोर तुम्हें देखी पार छो जो तुम्हें चाहिबो इठारे लोन अमाउंट को तुम्हें बढ़ाई पारिबो एवं जो तुम्हें चाहिबो आउथरे फार्मूला पई इठारे आउथरे समान चिन्ह दियो टाइप करो पीएमटी तापर ब्रैकेट आरंभ करो इंटरेस्ट रेट को सिलेक्ट करो हरण 12 करो सेमिकलन दियो रिपेमेंट मंथ जहाँ कि 12 अटे या सिलेक्ट करो तापर सेमिकलन दियो तापर प्रेजेंट वैल्यू जहाँ कि 50 टंका अटे ताकू सिलेक्ट करो तापर सेमिकलन दियो वन टाइप करो तापर सेमिकलन दियो जीरो टाइप करो एबे ब्रैकेट को क्लोज करो या द्वारा तुम्हें देखिपर इठार वैल्यू आसी जाइए पर मंथ केत पेमेंट करने हे जे तुम्हें यठार टोटल अमाउंट रे एटी किछ परिवर्तन करुछ तुम्हें 500 देउछ तुम्हें देखिपर पीएमटी वैल्यू यठार बढ़ी जाइए जे तुम्हें यठार 500 जगार 5000 करुछ तेबे तुम्हें देखिपर यठार पर मंथ तुमको 428 टंका 12 पैसा देवाई हेबो एहिपरि भावे तुम्हें पर मंथ केते टंका पेमेंट करिया पई चाहूछ पर मंथ केते टंका पेमेंट करिया पई हेबो पीएमटी फार्मूला द्वारा जानी परिबो वर्तमान तुम्हारा फाइल को डॉक्यूमेंट फोल्डर रे तुम्हारा नाम रे सेव करो वर्तमान तुम्हें समस्ते एडवांस भाग मध्य सीखी गलो वर्तमान तुम्हें समस्ते लिखित परीक्षा देबो एवं तापर तुम मानू कंप्यूटर शिक्षा द्वारा गोटे सर्टिफिकेट दिया तुम्हें मन एवं ध्यान रे यही एडवांस भाग शिखी तुमको धन्यवाद एवं तुम मानू बहुत बहुत धन्यवाद कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।